है गाइस, आपको आज अमेजिंग वीडियो बताने वाला हूँ। अमेजिंग वीडियो ये होने वाला है इंक्यूबेटर में आप सभी देख सकते हो। पहले अपने को दिखा रहे थे 56 डेज दिखा रहे थे और अचानक क्या हुआ, क्या मतलब गेरीना का ग्लिच है, ये क्या है ये, इसके कारण आपको आपकी स्क्रीन पे देख सकते हो ओनली 3 डेज मारो मुझे, मारो मुझे, मारो नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। अभी इंक्यूबेटर में क्या मतलब क्या हुआ ग्लिच के कारण, क्या मतलब ऐसा भी हो सकता है आपको M1887 की चारों स्किन भाई साहब इंक्यूबेटर में देखने को मिल जा सकती अभी मजा आएगा ना भिड़ो ना है। आप देख सकते हो मेरे अकाउंट में भी 2 ब्लूप्रिंट है और 2 एवोल्यूशन स्टोन है भाई साहब। हो सकता है भाई लोग आपको M1887 की चारों स्किन इंक्यूबेटर में देखने को मिल सकती है। और वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस पर दबा दीजिए।